तो तुम में से किसी ने सोचा है अभी तक कि कौन से वो 8 बेस्ट ट्रैक्टर ब्रांड होंगे जो इंडिया में बहुत ज्यादा सेल होते हैं, बहुत ज्यादा पावरफुल इंजन है और बेस्ट ट्रैक्टर में से एक। और देखो, ये वीडियो को देख के कोई मेरे को जज मत करना कि उनका पसंद का ट्रैक्टर नीचे है, किसी का ऊपर है, तो प्लीज जज तो करना ही। मैं आज मैं तुम लोगों को बताता हूँ टॉप 8 बेस्ट ट्रैक्टर ब्रांड्स इन इंडिया। लेकिन उससे पहले अगर आप लोग शिव जी के सच्चे भक्त हो तो वीडियो को लाइक तो कर ही दो, चैनल सब्सक्राइब करना तो भूलना ही मत और कमेंट में जय श्री महाकाल जरूर लिखना। तो नंबर 8 पे आता है आइसर ट्रैक्टर, नंबर 7 पे आता है जॉन डियर ट्रैक्टर, नंबर 6 पे आता है न्यू हॉलैंड ट्रैक्टर, नंबर 5 पे आता है फार्म ट्रैक, नंबर 4 पे आता है सोनालिका, नंबर 3 पे आता है मैसी फर्गुसन, नंबर 2 पे आता है स्वराज। और फर्स्ट वाला देखना चाहते हो चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक और कमेंट में जय श्री महाकाल जरूर। तो फर्स्ट है M&M महिंद्रा ट्रैक्टर।